छोड़ दो, लूज, जस्ट लूज। ओके, यहाँ फेस डाउन कर दीजिए। दोनों हैंड्स डाउन करेंगे आप, यहाँ बॉडी को लूज रखिए। एक सांस लेंगे, छोड़ देंगे, फिर से सांस लेंगे, छोड़ देंगे। टर्न करेंगे राइट साइड, elbows lock, head down, just loose and relax. एक सांस लीजिए, छोड़, रिलैक्स। एक सांस लेंगे बड़ी, छोड़ देंगे, ठीक है। थोड़ा ऊपर से जाइए, लूज रखना, जस्ट रिलैक्स। छोड़ दें, बड़ी सांस लेंगे, छोड़ दें, बड़ी सांस लेंगे। बहुत अच्छे से खुला है। सब कुछ हिल गया है। रिलैक्स। Are you okay? हेलो सर जी, आपका नाम? मेरा नाम दत्ता मौर्य है। ओके, आप कहाँ से हैं? मैं वाशिम से हूँ, वाशिम में जो मालेगांव है वहाँ से। ओके, आप क्या करते हैं? मैं फौज में हूँ, सीआरपीएफ में हूँ। ओके, और आपका क्या प्रॉब्लम था? मेरा कमर में भी बहुत ज़्यादा दर्द था और पैर में भी एकदम जाम हो गया था। ओके, दोनों पैर में ज़्यादा झंझनाहट थी, मैं चल भी नहीं पाता था। जी। और जब मतलब जैसे मोबाइल वाइब्रेशन पे रहेगा तो पता भी नहीं चलता था, इतना वाइब्रेशन था मुझे पैर में। मतलब पैरों में नमनेस बहुत थी। हाँ, बहुत ओके, ज़्यादा। आप इस तकलीफ़ के लिए हमारे यहाँ आज पहली बार आए? नहीं, 1.5 साल पहले हम 5-6 बार आए हैं। ओके, और उससे मतलब पहली बार आया तब मुझे बहुत ज़्यादा ऐसे लगा कि मतलब रिलीज़ हो गए। ओके, और अभी 1.5 साल के बाद आज मम्मी को और मेरी सिस्टर को ले आए हैं। ओके। और तो मुझे ऐसे लगा कि मैं भी मतलब करवाऊँ। मतलब जस्ट रिलैक्सेशन के लिए आपने करवाया। जी। आपका जो 4-5-6 सेशन हमने जो भी करवाया था लास्ट टाइम, तब आपको पूरा रिलीफ मिल गया था? हाँ, पूरा मतलब थोड़ा बहुत आंकड़ापन तो था, लेकिन मतलब बहुत ज़्यादा, मतलब मैं ये बोल सकता हूँ कि 85% ठीक लगा था। ओके, और ये तकलीफ़ के लिए आपने किसी डॉक्टर को बताया होगा पहले? हाँ, डॉक्टर को सर मैं सिविल में 16 डॉक्टर को मिला हूँ। अच्छा, 16 डॉक्टर्स को दिखाया? और 12 डॉक्टर ने तो मुझे सर्जरी बताई थी। ओके, फिर आपने सर्जरी करवाई है? ना, मेरा तो मूड हो गया था, लेकिन इसका पता चल गया मुझे कि मतलब ऐसे ऐसे डॉक्टर है। हाँ। तो एक मेडिकल वाले ने बताया था मुझे। ओके, आपके यहाँ से? हाँ। ओके, और यहाँ के मुझे बहुत फ़ायदा मिला। जी। आप हमारी ट्रीटमेंट से सेटिस्फाइड है? जी। जी, थैंक यू सर।